नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शुभम। आप देख रहे हैं मेरा चैनल और आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं सैमसंग गैलेक्सी S10 लाइट की, जो कि आज ही सेल पे आया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और फ़ोन मेरे पास ये रहा। तो ये देख सकते हैं मेरे पास फ्लिपकार्ट से भी जस्ट मुझे डिलीवर हुआ है। तो चलिए इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग और देखते हैं इस बॉक्स में क्या है। ये बॉक्स देख सकते हैं आप, जो कि मुझे फ्लिपकार्ट से डिलीवर हुआ है अभी। तो ये यहाँ पर देखते हैं और यहाँ पे आपको दिख जाएगा मेरा एड्रेस। तो मैं वो कर छुपाते हुए अब आपको बॉक्स ओपन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे भी मुझे कुछ आया फ्लिपकार्ट का बिल, जिसको मैं रख देता हूँ अपने साइड में। और ये बॉक्स भी निकाल के इधर साइड भेज देता हूँ। और ये देख सकते हैं आप बॉक्स इस फ़ोन का। तो ये एक रिटेलर यूनिट है, आप ये देख सकते हैं। तो इसको भी मैं रख दिया साइड में। ये आप देख सकते हैं S10 लाइट, सैमसंग गैलेक्सी S10 इधर साइड से और इधर की ओर यहाँ देख सकते हैं काफ़ी डस्ट लगा हुआ है। और ये आप देख सकते हैं ये प्रिज्म वाइट कलर का है और 128 GB वाला बेस वेरिएंट है शायद। और हालांकि इस पे जो प्राइस है वो दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी जो प्राइस है। प्राइस जो इस पे है वो देखिए आप यहाँ पर देख रहे हैं, बट ये इतनी प्राइस नहीं है। क्या है वो मैं आपको बताऊंगा आगे इस वीडियो में। अब टाइम आ गया है सील को ब्रेक करने का और वापस से ये बॉक्स। सबसे पहले आपको यहाँ पर फ़ोन मिल जाएगा, ये काफ़ी बड़ा है। और यहाँ पे इस बॉक्स के नीचे यहाँ पर कुछ TPU केस है। जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं TPU केस इस फ़ोन का। तो ये बॉक्स में TPU केस है। तो इसको वापस में, और यहाँ पर आपको सिम इजेक्टर टूल मिल जाएगा, सिम इजेक्टर पिन, तो वो आप देख लीजिए। तो ये अब हम बढ़ते हैं इस बॉक्स में आगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर फ़ोन मिल जाएगा और ये फ़ोन कुछ है इस कलर का। तो ये देख सकते हैं, इसको हम लोग देखेंगे बाद में। और यहाँ पे हम लोग आगे बढ़े हैं तो मिल जाएगा सैमसंग। हाँ जी भैया। और ये वाइट कलर का मैं मंगाया हूँ, तो वाइट कलर का ही चार्जर मुझे मिला है, जो कि 25 वाट का है। आप ये देख सकते हैं। तो इसमें टाइप सी टू टाइप सी रहता है। तो ये चार्जर मैं रख देता हूँ बगल में। और आपको अगर मैं आगे दिखाऊँ तो ये मुझे मिल जाएगा टाइप सी टू टाइप सी, देख सकते हैं आप। क्योंकि इसको भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए टाइप सी टू टाइप सी। तो ये आप देख सकते हैं। तो इसको भी मैं रख देता हूँ साइड में। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ईयरफोन, जो कि होगा टाइप सी ईयरफोन, जो कि सैमसंग काफ़ी अच्छा काम किया है। और मिल जाएंगे कुछ एक्स्ट्रा ईयरबड्स। तो ये आप देख सकते हैं आप। और ये टाइप सी ईयरफोन ये सैमसंग के ही है, AKG के नहीं है। तो ठीक है, आजकल ईयरफोन जहाँ कंपनी नहीं दे रही है वहाँ पे ये इतना कुछ कर रहा है। अब इसको हम रख देते हैं साइड में। और वापस आ जाते हैं अपने इस स्मार्टफोन पे। तो फर्स्ट इंप्रेशन ये है सैमसंग गैलेक्सी S10 लाइट। और यहाँ पे आप देखेंगे आपको सिम ट्रे मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सुपर स्टैंड OS ट्रिपल डी है, और यहाँ पर टाइप सी। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा स्पीकर की, और यहाँ पर वॉइस। तो ये है। तो इसको फटाफट से सेटअप करके आपको मिल रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने फ़ोन को कर दिया अपना यहाँ पर सेट। और मैं इसको प्राइमरी यूज़ करने वाला हूँ, तो आपको बताने वाला हूँ कैसा है क्या है।
देख सकते हैं कुछ आपको ऐसे मिल जाएंगे, और कुछ कैमरा सैंपल में आपको डाल दूंगा तो आप देख लीजिएगा। और यहाँ पर वो ड्रॉप आपको मिल जाएगा, और 25 दिसंबर को आप देख सकते हैं। हाँ 25 दिसंबर नहीं है तो ये है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा अबाउट फ़ोन में जाके, तो आप ये देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप यही है फ़ोन, यहाँ पर आपको OI मिल जाएगा, वहीं 1UI.2 आपको मिल जाएगा, एजेस लाइटिंग मिल जाएगा। तो यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस भी है, फोकस मोड, स्क्रीन रिकॉर्डर, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। तो आपको UI वगैरह सब मिल जाएंगे एकदम बढ़िया वाले, तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं। और भी है, इसके मैं एक डिटेल वीडियो बनाने वाला हूँ, मैं यूज करने वाला हूँ, यूज करके डिटेल वीडियो बनाता हूँ। अगर आप लेने वाले हैं तो रुक जाइए, जी हाँ, मेरा वीडियो देख के आप रुक जाइए। चैनल पे नया वीडियो आया, नया चैनल पे नया वीडियो, तो रुक जाइए। मैं नया वीडियो जैसे ही आपको बनाता हूँ और बताता हूँ तो उसका वेट करिए। हालांकि डिस्प्ले मुझे कुछ ठीक है, तो ये रहा इस वीडियो का। जैसा कि आपने देख लिया होगा अनबॉक्सिंग यहाँ पर S10 लाइट का है। तो ये S10 लाइट आप देख सकते हो वाइट कलर में मैंने लिया है, और तो इसको मैं यूज़ करने वाला हूँ। आप लोग को इसके लिए जो भी Q&A होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन या तो आप पूछ सकते हैं कि इसका बैटरी कितना है, कैमरा कैसा है, क्या है। तो इसका मैं एक रिव्यू वीडियो बनाने वाला भी हूँ। मैं अभी इसको 10 दिन यूज़ करता हूँ, 1 हफ्ता यूज़ करता हूँ, उसका मैं आपको एक रिव्यू वीडियो बनाता हूँ, तो वो आप देखेंगे। और इससे पहले जो मैंने रिकॉर्ड किया था उसमें साउंड क्वालिटी बंद हो गया था, तो माइक रिकॉर्ड नहीं हुआ, तो मुझे फिर से रिकॉर्ड करना पड़ा। तो ये देख लीजिए। और तो मैं इसमें PUBG भी डाला हूँ, आप देख लीजिए। मैं PUBG भी टेस्ट कर रहा हूँ, तो PUBG भी मैं टेस्ट करके वीडियो बनाता हूँ। PUBG अगर आप खेलने के लिए आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना देता हूँ आपके लिए। सॉरी जुकाम हुआ है। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी आपके क्वेश्चन है इस फोन को लेके, इस चैनल को लेके सब कुछ, तो आप मुझे वो कमेंट में बता दीजिए, मैं भी क्लिक करके सब कुछ जवाब देने वाला हूँ। और ये मेरा नया चैनल है, तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल बेल आइकन उसको प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में, और वीडियो ऐसे आता रहेगा डेली, आप वो देखिएगा। और 10 दिन बाद या 1 हफ्ते बाद जब भी, तो इसका मैं पूरा रिव्यू कर लूँगा, तो मैं इसका रिव्यू वीडियो बनाऊँगा। और तो ये फ़ोन देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, देखिए काफ़ी बड़ा है, तो ये आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, तो ये मैं बताऊँ।